सर्वेभ्यो नमो नमः परोपकाराय वहन्ति नद्यः परोपकाराय फलन्ति वृक्षाः परोपकाराय दुहन्ति गावः परोपकारार्थमिदम् शरीरम् मित्रों श्लोक का अर्थ है कि संसार में परोपकार के लिए ही नदियां बहती हैं, वृक्ष फल देते हैं और गाय जो भैंस गाय आदि पशु हैं वो परोपकार अर्थात दूसरों के लिए ही दूध देते हैं इसी प्रकार से जो महान पुरुष होते हैं जो श्रेष्ठ लोग होते हैं उनका जीवन भी दूसरों के लिए ही होता है अस्तु सर्वेभ्यो